अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप लोग जब भी कोई ब्रीडर मुर्गा लगाते हैं पेयरिंग के लिए, तो उसको सबसे ज़्यादा जो अहम चीज़ होती है इनके लिए मिट्टी होती है। ये मिट्टी में खेलते कूदते हैं, ये मिट्टी में घूमते फिरते हैं, तो ये बिल्कुल फ्रेश हो जाते हैं। इनकी कुरीज़ भी अच्छी होती है और ये ब्रीडिंग भी बहुत अच्छी माशाल्लाह से करते हैं। अब मुर्गों को जब भी ब्रीडिंग के लिए लगाएं तो इनको मिट्टी के अंदर छोड़ें, मिट्टी में खेलें कूदें, इनको टाइम दिया करें, इनको खुला फिरने का टाइम दिया करें और इनकी डाइट का ख़ास ख्याल रखा करें। इनकी डाइट अच्छी होनी